चीकू खर्गोश काजर की तलाश में जंगल में घूम रहा था चलते चलते वह जीराफ से टकरा गया उसने देखा कि जीराफ अपनी लंबी गर्दन उठा कर पेडों के हरे हरे पत्ते खा रहा था चीकू खर्गोश ने सोचा काश मेरी भी गर्दन इतनी लंबी होती तो मैं दूर दूर तक देख पाता तभी आसमान में खूम रही इच्छा परी ने चीकू के मन की बात सुन ली जल्दी से अपनी जादू की छड़ी घुमाते हुए वह बोली गिली गिली चू गिली गिली चू लंबी गर्दन वाला हो जा चीकू ऐसा कहते ही चीकू की गर्दन लंबी हो गई लेकेन यहा क्या गर्दन लंबी होते ही चीकू मूग के बलगेर पड़ा वह चिलाया उई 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 चीकू छोटा था और उसकी गर्दन लंबी उदास होकर वहाँ फूलों के पास पैट गया तभी उसे फूल पर बैठी एक तितली दिखाए दी उसे देखकर वहाँ बोला इस लंबी गर्दन से तो अच्छा है कि मुझे पंक मिल जाए फिर मैं भी तितली की तरह उड़कर फूलों का मीठा मीठा रस पियोंगा यहाँ सुनकर इच्छा परी ने फिर से चड़ी गुमाई और कहा गिली गिली चू गिली गिली चू रंग भी रंगी पंको वाला हो जा चिकू यहां कहते ही चीकू के रंग भी रंगे पंख लग गए वहां उड़ता हुआ पास के फूल पर बैठ गया लेकिन यहां क्या जोर से एक आवाज आई धडाम चीकू जमीन पर गिर गया था अचानक दर से वह चिलाया उई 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 चीकू बड़ा था और उसके पंख छोटे उसके बैठते ही फूल जुब गए और वहां गिर पड़ा तब उसे लगा कि मैं पहले ही ठीक था इस बार भी इच्छा परी ने चीकू की इच्छा पूरी करते हुए कहा गिली गिली चू गिली चू पहले जैसा हो जा चीकू इतना कहते ही चीकू फिर से पहले जैसा हो गया वह बहुत खुश हुआ और काजर खाता हुआ जंगल में घूमने लगा